इसका आवाज़ आ रहा है कहाँ से है आपको तो दिख रहा है नहीं कहाँ से आ रहा है ये आवाज़ पता नहीं चल रहा है आपको भी दिखाई दे रहा है नहीं आवाज़ से आ रहा है देख लेते क्या है इसको क्या हुआ है पहले इसको खोल के देख लेते हैं क्या अंदर प्रॉब्लम है इसको मार्किंग कर लेते हैं